بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں کمپیوٹر کمپلیکس، اور ٹوڈے ہمارا ٹاپک ہے ہائپر لنک انزرٹ مینیو میں جو ہے لنکس جو ہے اس کو ہم جو ہے وہ کر لیں گے. سب سے پہلے ہم ہائپر لنک جو ہے وہ کر لیں گے. ہائپر لنک کا شارٹ کٹ ہے اس میں کنٹرول پلس کے. ہائپر لنک بیسیکلی اس لیے یوز ہوتا ہے کہ کوئی ایسی فائل ہے یا کوئی ایسی ویڈیو ہے یا کوئی ایسی فائل جو مس ورلڈ سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، تو اس کے لیے جو ہے وہ لنک دیے جاتے ہیں. وہ لنک جو ہے یا آپ انٹرنیٹ پہ ہوتے ہیں یا آپ کے کمپیوٹر کے کسی اور حصے میں جو ہے وہ رکھے ہوتے ہیں. وہ لنک انزرٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ ہائپر لنک یوز ہوتے ہیں. فار ایگزامپل، میں نے ہائپر لنک پر کلک کیے اور یہاں سے میں ایک فائل اٹھا لیتا ہوں. فار ایگزامپل ڈیسک ٹاپ پہ کلک کر لیتا ہوں. ڈیسک ٹاپ پر فار ایگزامپل یہ ایک فائل ہے محمد خالد شام، اس کو جو ہے وہ میں نے لنک جو ہے وہ کیا. تو یہ لنک جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ بلو کلر میں دکھائی دے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محمدیہ کالج بشام ون، یہ جو ہے یہ اس کا فائل کا نام ہے. یہ ڈیسک ٹاپ پہ جو ہے پڑا ہوا ہے. ڈیسک ٹاپ یہاں سے شروع کر لیتے ہیں. یہ سی فائل ہے، پارٹیشن ہے. سی پارٹیشن میں یوزر کے نام پہ ایک فولڈر ہے، اس میں اس کے بعد سیج خان کے نام پہ جو ہے ایک فولڈر ہے، اس کے بعد ڈیسک ٹاپ ہے. ڈیسک ٹاپ میں جو ہے یہ فائل پڑا ہوا ہے. اگر ہم یہ فائل کھولنا چاہتے ہیں تو جسٹ کنٹرول پہ کلک کر لیں. جب کنٹرول پہ آپ کلک پکڑ لیں گے تو یہ فنگر ٹائپ کا جو ہے ہو جائے گا. اگر آپ اس پہ کلک کر لیں تو یہ آٹومیٹکلی آپ کو وہاں تک لے کے جائے، وہ فائل جو ہے آپ کو کھولیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کمپائل اس پہ کنیکٹ کر رہے ہیں. فائل نہیں کھول رہا ہے اس کے پاس ہے. اب ہم کسی اور فائل کو انسرٹ کر لیتے ہیں. جسٹ فار ایگزامپل پھر ہائپر لنک لے لیتے ہیں. یہاں پر آتے ہیں ڈیسک ٹاپ. یہ انٹروڈکشن جو ہے فار ایگزامپل یہ ہم دیکھ کے اس کا کنٹرول پہ کلک کر لیں اور اسے اوپن کر لیں. یہ فائل اوپن ہو رہا ہے. جی ہو گئے. یہ فائل اس نے جو ہے وہ ایڈوب ریڈر پہ جو ہے وہ فائل کھول رکھا ہے. انٹروڈکشن ڈاٹ پی ڈی ایف آپریٹر یہ انٹروڈکشن شو انٹرنیٹ اینڈ ڈبلیو ڈبلیو. اس طریقے سے جو ہے آپ اپنے اور بھی فائل جو ہے وہ اگر آپ لنک کرنا چاہتے ہیں تو آپ مس فورڈ پہ جو ہے وہ اس طرح سے لنک کر سکتے ہیں. اس کے بعد آتے ہیں ہیڈر اینڈ فوٹر کی طرف سے. ہیڈر اینڈ فوٹر کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے فائل کے ٹاپ پہ جو کچھ لکھنا چاہتے ہیں یا اس کے جو ہے وہ بیس پہ کچھ باٹم پہ کچھ لکھنا چاہتے ہیں، جس کے لیے ہیڈر اینڈ فوٹر یوز ہوتے ہیں. فار ایگزامپل میں نے ہیڈر پہ کلک کیا. یہ جو ہے ڈفرینٹ فارمیٹس جو ہے اس نے ہمیں دیے ہوئے ہیں. یہ بلینک ہے، یہ بلینک تھری کالر الفابیٹس، یہ اینول. جس فار ایگزامپل میں نے یہ اینول پہ کلک کیا، یہ ہیڈر مجھے چاہیے. یہاں پر آپ کو جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹائپ دی ڈاکومنٹ ٹائٹل. میں یہاں پہ لکھتا ہوں مائیکروسافٹ آفس. نہیں تو مائکرو سافٹ آفس. یہاں پہ جو ہے ڈیٹ کلیکٹ کر لیں. فار ایگزامپل میں اس میں جو ہے وہ ٹوڈے ڈیٹ جو ہے اس کلیکٹ کر لیتا ہوں.
इसके बाद ये फुटर है, फुटर हम जो किसी पेज के बीच में बॉटम में जो कोई डॉक्यूमेंट लिखना चाहते हैं इसके लिए जो फुटर यूज़ होते हैं। फॉर एग्जांपल कि अल्फाबेट्स या एनवल हमने जो है वो फुटर के लिए भी लिए। जो जितने भी पेजेस होंगे आपके पास जो है वो सारे पेजेस हेडर और फुटर जो है वो दोनों जरूर आएंगे। फॉर एग्जाम्पल हम ब्लैंक पेजेस लेते हैं इसमें, हमने 3 से 4 पेज लिए हैं और हर पेज पे आप देख सकते हैं कि टॉप पे जो है यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस स्लैश 2017 और ये फुटर पे जो है वो पेज नंबर आया हुआ है, देख सकते हैं। इसके बाद है पेज नंबर। पेज नंबर का मतलब ये होता है कि आप अपने हर पेज को जो है वो नंबर दे सकते हैं। इसके डिफरेंट ऑप्शंस है, टॉप ऑफ द पेज पे भी ले सकते हैं, बॉटम ऑफ द पेज पे भी ले सकते हैं, पेज मार्जिन पे भी ले सकते हैं, करंट पोजीशन पे भी ले सकते हैं, फॉर्मेट भी अपने खुद ले सकते हैं और यहाँ से आप रिमूव कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ टॉप ऑफ द पेज पे और यहाँ से ये सेंटर पे कर लेता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि हर पेज के जो है वो टॉप पे जो है वो एक नंबर आया हुआ है। एग्जाम्पल ये जो है नंबर फर्स्ट है, ये नंबर टू, ये पेज नंबर थ्री एंड सो ऑन। इसके अलावा आप वगैरह जाए इंसर्ट में पेज नंबर, यहाँ पर बॉटम ऑफ द पेज है, अगर आप बॉटम ऑफ द पेज पे जो है वो करना चाहते हैं तो बॉटम ऑफ द पेज पे भी इसके बारे में ये मैं इंस्टेंट बार पे जो है वो कर लेते हैं, तो आप ये देख सकते हैं ये इंस्टेंट बार आया हुआ है या सीधे नीचे इसके पेज नंबर भी है और पेज के टॉप पे भी जो है वो पेज नंबर है। इसके बाद करंट पोजीशन या पेज मार्जिन पे जो है अगर आप लिखना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं ये पेज मार्जिन पे यहाँ पर लिखना चाहता हूँ, आप देख सकते हैं कि हर पेज के ये साइड पे जो है वो आपको पेज नंबर दिखाई देगा। इसके अलावा अगर मैं इसे रिमूव करना चाहूँ या आए और यहाँ से रिमूव कर ले सारे जितने भी पेज नंबर है वो सारे के सारे जो वो रिमूव होगा। इसके बाद ये टेक्स्ट बॉक्स हैं, अगर आप अपने डॉक्यूमेंट्स में किसी हैंड्स लिखना चाहते हैं या कोई और नोट लिखना चाहते हैं और इसके बाद आपको जो है वो थोड़ा सा जगह और चाहिए तो इसके लिए आप टेक्स्ट बॉक्स यूज़ कर सकते हैं। या अगर आपने इसको ये 6 डिफरेंट फॉर्मेट दिए हुए हैं इनमें से आप किसी एक भी फॉर्मेट को उठा लें, ऐसा मैं इस फॉर्मेट को उठा लेता हूँ, तो ये फॉर्मेट है। यहाँ पे अगर आप कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह लिखना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं अपने डॉक्यूमेंट में लिखते ओके योर जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने ये एक्स्ट्रा टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, तो अगर मैं इसको यहाँ से दूसरी जगह पर लेना चाहूँ तो मैं इसको जो है वो मूव भी कर सकता हूँ। ठीक है, अगर आप इसको गैस के किसी दूसरे कोने तक ले जाना चाहते हैं तो वो आप ले जा भी सकते हैं, यहाँ से अगर आप इसे रिसाइज करना चाहते हैं तो रिसाइज भी कर सकते हैं। बस अब मैं ये कहता हूँ कि एक साइड बार होना चाहिए, तो ये मैंने एक साइड बार इसको बनाया हुआ है। अगर मैं इसे पेज के टॉप पे लाए और भी साइज करना चाहते हैं तो साइज कर सकते हैं, एक साइड बार आ गया। अगर आप इसमें और भी कुछ लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं एंड सो। इसके बाद जो है क्विक पार्ट्स हैं। क्विक पार्ट मतलब ये कि आप अगर कोई ये मेरे पास CH1 सिग्नेचर्स हैं, ये क्विक पार्ट्स ऑलरेडी बिल्ट इन सेव हैं, इसका अतर नाम है, तो आप ऑटोमेटिकली जो है ये आपके डॉक्यूमेंट में वो इंसर्ट हो सकता है। इसके बाद वर्ड आर्ट है, वर्ड आर्ट से आप इस तरह कर सकते हैं कि डिफरेंट स्टाइल्स पे अगर आप कुछ वर्ड लिखना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको सेलेक्ट करके और इस स्टाइल पे जो है आप कोई टेक्स्ट है वो जनरेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने वो क्लिक किए, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कॉम्प्लेक्स, जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखे। अगर आप इसको जो है वो चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से इसके डिज़ाइन वगैरह चेंज भी कर सकते हैं,
फॉर एग्जाम्पल जी बॉर्डर वगैरह लेना चाहते हैं, यहाँ से जब इसको जो है वो मल्टीपल डिफरेंट स्टाइल्स हैं। ठीक है, यहाँ से आप उसका जो है वो वर्ड का जो भी है वो चेंज कर सकते हैं, डिफरेंट फॉर्मेट का जो है वो ला सकते हैं। इसके बाद ये ड्रॉप कैप है। ड्रॉप कैप का मतलब ये है कि अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है